friends, I am Duhaib Ali. In this video, I talk with you about how to series friend खत्म हो चुकी है, अब अनबॉक्सिंग सीरीज है। इसमें मैं 10,000 mAh पावर बैंक लाया हूँ अनबॉक्सिंग के लिए, जिसे मैंने दराज से बाय किया है। और वीडियो स्टार्ट करते हैं बगैर टाइम वेस्ट किए। पावर बैंक की अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं। तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा चैनल को और प्रेस द बेल आइकॉन फॉर लेटेस्ट अपडेट ऑफ दिस टाइप। I'm on the way 날 감았던 네 연기로 웃으며 날 기다려 Don't be too late 그대로면 돼 너를 향해 걸었던 오르막길도 이젠 같이 걸어요 I like the way baby do you All about the way baby do you तो फ्रेंड्स अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। जो ये पैक है, क्या कहते हैं, ये इसके आम फॉर्मल सा दराज का जो फ्लायर होता है वो है। और ये मुझे 1425 में रिसीव हुआ है ये पार्सल। अब इसे ओपन करते हैं बगैर टाइम वेस्ट किए। ये देखें, अनफॉर्मल तरीके से मैं कर रहा हूँ इसे ओपन, कोई बात नहीं, ना छुरी ना चाकू, बस अनफॉर्मल तरीके से इसे ओपन कर रहा हूँ। और ये देखें, ये वेल पैक्ड बॉक्स है और बहुत ही अच्छा है। इसे भी मैं बॉक्स को भी अनफॉर्मल तरीके से ओपन कर रहा हूँ। और ये देखें, ये कैसे ओपन, कोई बात नहीं, ऐसे ही ओपन करते हैं। और ये देखें, इसकी स्पेसिफिकेशन आप पढ़ सकते हैं। इसमें जो सिक्योरिटी के फीचर्स हैं वो लिखे हुए हैं यहाँ, जो कि ये हीट अप होगा तो ब्लास्ट नहीं होगा, ये सारे फीचर्स इसमें लिखे हुए हैं। और ये आप QR कोड भी यहाँ स्कैन कर सकते हैं। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा इस पावर बैंक का, आप वहाँ से जाकर डायरेक्ट इसे बाय कर सकते हैं। मैंने 1425 का ये दिया है इसे। अब ये देखें, 10,000 mAh का है और P10 है इसका मॉडल, HKT ब्रांड है। और बहुत ही अच्छा है, पॉकेट पावर बैंक है। ओपन करते हैं, अंदर से भी पैकिंग अच्छी है। ये डब्बा फेंक देते हैं। अब इसका क्या काम, ये मेन्यू है जो हमेशा की तरह हर एक में होता है। और इसे पढ़ने की ना ज़रूरत होती है, ना कोई इतना सर खपाता है कि इसे पढ़ के, जो मैं आपको बताता हूँ वो आप फॉलो करते जाएं। ये पढ़ के क्या करना है इसको, ठीक है। ये मेन्यू है। ये इतनी लंबी पर्ची, दवाइयों की पर्ची भी इतनी लंबी नहीं होती जितनी ये पर्ची है, ठीक है। इसे भी फेंकते हैं और साथ ये देखें, फेंक दे इसे भी। अब ये क्या कहते हैं, ये डाटा केबल टाइप सी नहीं है। ये हम क्या कहते हैं, जो डाटा केबल होती है वो है, ये टाइप सी नहीं है, लेकिन फास्ट चार्जिंग प्रोवाइड करेगी आपको। और ये स्टैंड है एक छोटा सा साथ। और ये इसके बाद ये आप पावर बैंक की तरफ आते हैं। अपना पावर बैंक वो देखने में इतना भारी तो नहीं लग रहा, कहते हैं पॉकेट पावर बैंक है और एडजस्ट हो जाएगा पॉकेट में भी आराम से। 10,000 mAh है तो ये आपके, अगर आपकी बैटरी 4,000 mAh का, तो 2 दफ़ा आपके मोबाइल को फुल चार्ज कर देगा। ये देखें, इस पर इतना भारी नहीं है, ये वज़न में कम ही है, लेकिन सही तरह आप कैरी कर सकते हैं जहाँ भी हो। तो फ्रेंड्स अनबॉक्सिंग कंप्लीट हुई है। तो फ्रेंड्स लास्ट में मैं ब्लंड सीन आफ्टर अनबॉक्सिंग about this power bank. If you want to power bank from offline market, then I suggest you कि हमेशा पावर बैंक ऑफलाइन मार्केट से जब खरीदें तो बार्गेनिंग ना करें। अगर आप बार्गेनिंग करें, लाजमी बार्गेनिंग इसलिए करें कि उसे आपको पता लग जाएगा कि पावर बैंक कितनी कैपेसिटी का है। अगर वो कहता है कि 1500 का पावर बैंक है तो आप बार्गेनिंग करें, आप उसे 600 लगाएं, 700 लगाएं, 800 लगाएं। वो जहाँ एंड करता है वो अब आप पे डिपेंड करता है, आपको रवैये से क्या पता लग रहा है, कितने किसने परचेस किया है, कितने का ये बेच सकता है। तो 1200 से 1300 से नीचे ऑफलाइन मार्केट में भी आपको अच्छे वाला पावर बैंक नहीं मिलेगा। ये जो पावर बैंक मैं आपको बता रहा हूँ HKT, जो मैंने अनबॉक्सिंग किया है प्रीवियसली,
तो ये मैं 10 to 15 डेज बाद ये वीडियो मैं दोबारा अपलोड कर रहा हूँ, ये वाली के अब मैंने कंप्लीट यूज़ कर चुका हूँ उसको। 3000 mAh मेरे मोबाइल की बैटरी है, उसको 3 टाइम ये फुल चार्ज कर देता है विदाउट एनी हेसिटेशन। और इसमें जो खुद चार्ज होना है ये 5 to 6 आवर लेता है अब खुद चार्जिंग होने में। तो मैं रिकमेंड करता हूँ हमेशा दराज से जब बाई करना है आपने ऑनलाइन मार्केट से, तो दराज मॉल के स्टोर पे जाएं, क्योंकि ये लोकल स्टोर सारे फ्रॉड करते हैं, ये टोटली फ्रॉड है। और अगर वहाँ से लोकल स्टोर से अगर ख़रीदना भी है तो नीचे कमेंट रिव्यू वगैरह चेक करें कि कैसे लोगों ने दिए हैं जिन्होंने बाई किया, फिर ले, नहीं तो दराज मॉल हमेशा बेस्ट ऑप्शन है। आप सेटिस्फाइड रहेंगे दराज मॉल की सर्विस से। अब जो ये पावर बैंक है इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ये मैंने 1400 का बाई किया है। ऑफलाइन मार्केट से आप ख़रीद लें, ये आपको सस्ता भी मिल जाएगा, या रोमस का ख़रीद लें, MI का ख़रीद लें। ये ऊपर MI का लोगो लगा होता है और अंदर बैटरी 3310 वाली होती है। ये इससे नहीं ख़रीदना, बार्गेनिंग करेंगे आपको पता लग जाएगा कि कितना नीचे जा रहा है। और कहते हैं जी 600 में 10,000 mAh पावर बैंक आ जाएगा, 20,000 mAh 700-800 में दराज में भी आपको मिलेंगे। ये सारे लोकल फ्रॉड है, 3310 की बैटरी लगी होती है, उसके बाद ये अपना माल बना रहे हैं। 10,000 mAh पावर बैंक 1200 से नीचे नहीं मिलता। और ऊपर से ब्रांड MI का लें, रोमस का लें, ये HKT ये इसलिए मैंने लिया था क्योंकि दराज माल थी। दराज माल के जो भी ऑफिशियल स्टोर्स हैं उनमें हमेशा प्रोडक्ट अच्छी होती है, और नीचे इनसे नीचे रिव्यू थे वो भी अच्छे थे। तो उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी, मिलते हैं अगली वीडियो में।